बस बस। हेलो एवरीवन, आई एम केयर बैक टू डॉक्टर बजरंग। इज माई पेशेंट और ये गुरुजी हैं। गुरुजी शुभ नाम क्या हुआ आपका? प्रमोद कुमार वशिष्ठ जी, कहाँ से हैं आप? शामली जिला। शामली जिले से हैं। ओके, क्या प्रॉब्लम हो रहा है महाराज जी, आपको बताएंगे। हाँ क्या दिक्कत हो रहा है आपको बताएंगे, आपकी बॉडी में क्या? अब तो कोई दिक्कत नहीं है। ये इसमें हो रही है साथ तुमको। हाँ याद गली में हो रही है ना, जैसे इधर ले गली है ये चल रही, हाथ उठाने में दिक्कत है। इधर में है, इसमें नहीं। अच्छा, उधर दिक्कत है आपके हाथ में? हाथ उठाने में दिक्कत होता है? हाँ। हाथ उठाने में दिक्कत होता है? हाँ ओके, सामान नहीं उठता ना। ओके, ग्रिप करने में प्रॉब्लम आता है आपको? हाँ इसमें। हाँ, पकड़ने में किसी चीज को मजबूत से नहीं पकड़ सकते। हाँ पकड़ना मेरी उंगली को एक बार, मेरी उंगली पकड़ना, उंगली पकड़े, मेरी उंगली पकड़ना है। देखो, इन दो में ज्यादा दिक्कत है। नहीं चलना नहीं है, इसको पकड़ के रखिएगा। आगे हाथ सहारा नहीं देना है, बस इसको पकड़ के रखिएगा। निकल रहा है। दूसरे वाला पकड़ेंगे, दूसरे वाले में पकड़िए इसे। इसमें मजबूत है, ये सही है, उधर प्रॉब्लम है। कब से दिक्कत हो रही महाराज जी आपको ये? 1 साल हो गया जी। 1 साल से। 1 साल से पहले क्या ट्रीटमेंट लिया आपने? क्या बीमारी बताया आपको डॉक्टर ने? डॉक्टर का बीमारी बता, जब गया ही नहीं मैं। कहीं गए नहीं। चलिएगा, ठीक है, महाराज जी को थोड़ा सा बता देते हैं। देखिएगा, ये देखिएगा, अगर बल्ज हो जाता है अंदर की ओर को, नर्व कंप्रेशन हुआ है 5, 6 से 7 से जो इनका सिटी जंक्शन है, तो नर्व कंप्रेस होने पे एक साइड का इनका नर्व दबा है, उसके कारण इनको हाथ में दर्द भी आता है क्या? हाँ। तो इनका क्या है कि एक साइड का नर्व दब गया है महाराज जी का, उसके कारण अब इनका ग्रिप भी नहीं हो पा रहा है। एक तो दर्द की समस्या, सुनपन भी आएगा, झंझनाहट भी होएगी। ये अलग अलग सिम्टम होते हैं सबके, ठीक है महाराज जी, लेकिन ठीक हो जाएंगे, कोई इशू नहीं। अभी चेक कर लेते हैं। एक बार हाथ उठा के दिखाइए कितना उठता है। उठाओ, ऊपर सीधा लेके जाना है, ऐसे सीधा लेके जाओ, ऐसे। दूसरे वाला जिसमें प्रॉब्लम है, सीधा नहीं जा रहा है। हाँ पूरा रेंज नहीं है। हाँ जा रहा है। खड़े जाओ, खड़े हो जाएंगे। देखो, थोड़ा सा आगे आएंगे, थोड़ा सा आगे आइए महाराज जी। बस बस बस, सीधे खड़े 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 रहना है, खड़े रहना है। उधर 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 कीजिए, उधर उधर, ऐसे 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 घूमो, ऐसे ऐसे। जैसे ये हाथ उठ रहा है, उठाओ। ये देखो यहाँ पे जा रहा है, अभी थोड़ा सा ये भी रेंज पूरा नहीं है। देखो ये उठाओ, अब इसका रेंज कम है, पूरा नहीं उठ पा रहा है। देख रहे हैं ना, यही रेंज है ना। सामने से उठाना इसको, सामने से ऐसे, ये भी इतना ही रेंज है, कम है रेंज भी इसका। जैसे कि देखो इधर देखो, जैसे मेरा हाथ है, आराम से देखो, अब ये सीधा जा रहा है। ये देखो, उठाओ इसको, उठाओ, ये सीधा जा रहा है। इसको उठाओ, आराम से उठाओ, उठाओ। अब देखो यही रेंज है, ये इधर से उठाओ, उठाओ, यही रेंज है ना, यही रेंज है। ठीक है, चलो देखते हैं महाराज जी को क्या फीडबैक मिलता है। लेटेंगे। गुरुजी आपको 70 साल हो गया है। चलिएगा, देखते हैं इनको। जैसे महाराज जी को हम चेक कर रहे हैं, देखो अलाइनमेंट देखो, एक पैर का देखो, ये छोटा जा रहा है या बड़ा हो रहा है। देखो, देख रहे हो महाराज जी, ये छोटा हो रहा है ना, देखो है नहीं है, देखो ये बड़ा है, छोटा है, ठीक है। इधर की ओर लेटो। महाराज जी को थोड़ा ऊंचा सुनाई देता है। आज इनका कान का भी ट्रीटमेंट करेंगे हम। जब से दिक्कत आई है, जो इस बीमारी की वजह से हुआ जी, कान का भी कभी करेंगे अभी आपका महाराज जी। रुको, लू छोड़ दो बिल्कुल ढीला, कान में भी, मुंह पे, ये इस बीमारी की वजह से हुआ, टाइफाइड की। बिल्कुल ढीला छोड़ो। देखो अभी देखो, जैसे हम चेक करें महाराज जी को, इधर पेन नहीं आ रहा है, पेन नहीं आ रही, इधर दर्द आ रहा है, इधर तो नहीं है। हाँ ये दर्द है ना, हाँ, इधर नहीं है, ये दर्द आ रहा है।
बस बस। अब कहाँ है? अब नहीं है। अब है? अब घुमा के देखो कहाँ दर्द है। अब ठीक है ना? हाँ। बस रिलैक्स। उल्टा लेटेंगे महाराज जी एक बार, हाथ पीछे लगा लो। इन प्रोसेस पाल्पिटेशन जैसे कि हम चेक कर रहे हैं तो सी टाइप का क्या प्रोसेस हो रहा है इनको। दूसरा देखेंगे तो एक बोन वीक भी हो रहा है। ये भी दर्द होता है महाराज जी को, ये भी होता है ना महाराज जी दर्द? ये भी दर्द होता है ना? ये अरे में तो नहीं आता इनको, वही मामूली हल्का सा होता है, मामूली बोलना है। रिलैक्स रिलैक्स बस। सीधा लेटेंगे महाराज जी, सीधा लेट जाओ, ऐसे लेट जाओ सीधे। सीधा। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, बिल्कुल ढीला छोड़ो। बस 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 रिलैक्स। दोनों हाथों को कर देते हैं, इसको भी लगाएंगे महाराज जी से। गर्दन के नीचे लगाओ, लगा के रखो यहाँ पे। वन साइड मेरी घूमना है, मेरी घूमेंगे महाराज जी। यहां से पकड़ो, एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, बस। दूसरी साइड मेरी घूमना है। यहां से पकड़ेंगे, घूमो मेरी ओर, ऐसे रखेंगे महाराज जी इसको, ऐसे रखो, ऐसे सीधा रखो। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, एक बार और, बस। सीधा लेटो, एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, बस। एक बार सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, बस। साइड से बैठो गुरुजी, एक बार करवट लेके बैठो, बस बस बस। पैर उतारो इधर की ओर, इधर की ओर उतारो पैर, पैर उतारेंगे। कौन से इससे आवाज कम आता है, इधर से या इधर से? आवाज कौन से कान से कम आता है आपको? इस कान से कम आता है आपको आवाज? लूज छोड़ेंगे, ऊपर की ओर करिए थोड़ा सा। ये पेन आ रहा है ना, ये दर्द आ रहा है, इधर तो नहीं है, ये पेन आ रहा है, यहाँ से नर्व कंप्रेशन है। बिल्कुल ढीला छोड़ो महाराज जी, बस बस बस। लूज लूज बस। महाराज जी, महाराज जी, हाँ जी। आवाज दोनों से बराबर आ रहा है? इधर अब आवाज दोनों से बराबर आ रहा है? आवाज बढ़ा आपका? क्या नाम है महाराज जी आपका? प्रमोद कुमार वैसे। हाँ, अब तो आवाज सही आ रहा है, बोलना एकदम। ये सही सुना जी, हाँ ये सुनाई सही दिया कुछ, हाँ पहले से कुछ अब हाँ हाँ, फर्क। खड़े हो जाओ महाराज जी, खड़ा होना है, खड़े हो जाओ, वेरी गुड। थोड़ा खड़े, आगे चलो, बस बस बस। ऐसे ऐसे लगाएंगे महाराज जी, ऐसे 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 पकड़ो, यहाँ से पकड़ो, बस। पीछे गिर जाना महाराज जी, बिल्कुल पीछे गिर जाओ, बिल्कुल हाथ गिर छोड़ो, छोड़ दो जी। बस। आ जाओ महाराज जी, एक बार पैर चेक करेंगे जैसे पहले चेक किए थे आपने।
पैर चेक करेंगे गुरु जी, जैसे पहले चेक किए थे एक बार। आगे आओ, बस मिलाओ। देखो देखो महाराज जी, दोबारा फिर से देखो, अंतर बराबर हुआ ना? पहले कैसा था, छोटा बड़ा। अब ठीक हुआ? अब चल के देखो कैसा लग रहा है। चलो अब घूमेंगे थोड़ा सा महाराज जी, अपने आप घूमो। वेरी गुड, चलो। इधर आ जाओ महाराज जी, इधर आ जाओ, आप आ जाओ। कैसा लग रहा है गुरुजी? बेटर। पहले से बेटर लग रहा है। आवाज सुनाई बड़ी है आपकी। हाँ, पहली बार आए हो? इधर पहली बार ही आए ना महाराज जी? अच्छा लगा? चलो आशीर्वाद दो फिर अब हमें, ठीक है? आशीर्वाद ठीक हो जाएंगे आप, कोई दिक्कत नहीं है।